19 आसुଛି आउ एक लघुचाप प्रभाव में राज्यर उत्तर ओडिशा रे 3 दिन पर्यंत लागी रहिबो प्रबल वर्षा। यह सह दक्षिण ओडिशा रे 19 तारिख पाखरु लागी रहिबो वर्षा से नहीं पाणीपाग केन्द्र जारी करछि नुआ सूचना। तेबे आसंता 19 रु केउ सब जिल्ला रे वर्षा परिमाण देखिबा पई मिलिबो से नहीं जारी होईछि नुआ सूचना। यह सह आज संध्यारु आसंता काली जाय केउ जिल्ला मानकरे स्वल्परु मध्यम धरणर वर्षा देखिबा पई मिलिबो से नहीं पाणीपाग केन्द्र विशेषज्ञ उमाशंकर दास रिपोर्ट रे जणाइछन्ति। तेबे भिडियोटी को देखिया पूर्व आपण मान अंचल आज स्थिति कोन रहिछि केते परिमाण रे गरम सहित गुळगुळी अनुभूत होउछि निश्चय कमेंट माध्यम रे जणाइबा सहित चैनल को सब्सक्राइब कर रखितु सबु समय पाणीपागर ताजा अपडेट निश्चय पाई परिबे। तेबे पाणीपाग केन्द्र मिलिथिबा सूचना अनुसार आसंता काली पश्चिम केन्द्रीय बंगोपसागर रे दाना बांधिबो लघुचाप जार प्रभाव में आसंता 19 तारिख में पागर परिवर्तन होगा सहित दक्षिण ओडिशा रे आरंभ हो लघुचाप जनित लगाण वर्षा। तेबे से जिला मानक मध्य रही नवरंगपुर कोरापुट रायगड़ा कंधमाल जिले में प्रबल वर्षा देखा मिलिबो जहाँकि 19 तारिख में। यह सहित उत्तर ओडिशा पाग परिवर्तन होगा सहित कोहला पाग देखा मिलिबो। यह सह गोटे दुईटी स्थान में झिपिझिपि वर्षा देखा मिलवा सहित 20 रु बढ़िबो वर्षा जहाँकि 3 दिन जाए प्रबल वर्षा लगी रहिबो बोली पाणीपाग केन्द्र विशेषज्ञ उमाशंकर दास कहते। सेपटे पाणीपाग केन्द्र महानिर्देशक HR विश्वास कहते कि गत लघुचापटी पश्चिम केन्द्रीय बंगोपसागर और आंध्र उपकूल थिबारु ओडिशा उपरे सेतटा प्रभाव पकई पारि नाही, किंतु आसुथिबा लघुचापटी संपूर्ण ओडिशा उपरे रहिबो ओ विशेष करी 20 तारिख बेलकु दक्षिण ओडिशार समस्त जिला मानकरे प्रबल अति प्रबल वर्षा आरंभ होइजिबो एवं राज्यर आउ सब जिला मानकरे स्वल्परु मध्यम धरणर वर्षा देखिबा सहित 21 बेलकु उत्तर ओडिशा सहित उपकूल एवं दक्षिण ओडिशा प्रबल अति प्रबल वर्षा देखा मिलिबो। यह से आहुरी कहते कि पश्चिम ओडिशार वर्षा परिमाण विशेष करी अन्य जिला मानक ठारू टिके कम रहिबो जहाँकि एथर लघुचाप वर्षा संपूर्ण ओडिशा उपरे देखा मिलिबो जहाँकि चाषी भाई मानक पई बहुत बड़ खुशी खबर। यह राज्य पुणी थे दक्षिण पश्चिम मौसुमी वायु सक्रिय रही आसंता 2 दिन मध्य राज्यर गोटे दुईटी स्थान में स्वल्परु मध्यम धरणर वर्षा देखा मिलिबो। विशेषकर उपकूल उत्तर और दक्षिण ओडिशार यार प्रभाव रहिबा सहित यही 2 दिन प्रबल ग्रीष्म प्रवाह जारी रहिबो एवं 37 डिग्री उपर तापमात्रा रहिबा सहित प्रबल गुळुगुळी अनुभूत हेबो जहाँकि पाणीपाग केन्द्र तरफ सतर्क सूचना कह जायछि। यह गत 24 घंटा मध्य अधिक वर्षा रेकर्ड करा जायथिबा जिला मानक मध्य रही रायगड़ा जहाँकि सर्वाधिक 50 मिलीमीटर वर्षा देखा मिली।